गाइस क्या हो आपकी फेवरेट बाइक कोई एक दिन के लिए आपसे दूर ले जाए। जी हाँ गाइस, आज मुझे पूरे दिन ये गाड़ी चलानी पड़ी, तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस मेरे पापा मेरी बुलेट लेकर चले जाते हैं और मुझे करवानी है इस बाइक की सर्विस। 1990 की इस सुपर बाइक को चलाते वक्त मेरा ओरा प्लस से -1000 हो गया। खैर जैसे तैसे करके मैं पहुंच गया हूँ मिस्त्री की दुकान पर और देखते हैं हम यहाँ से कब फ्री होते हैं। तो सबसे पहले गाड़ी को यहाँ पर वॉश किया जाएगा और आप कमेंट में ये बताओ कि ये गाड़ी कितनी पुरानी। फाइनली रिपेयरिंग का काम स्टार्ट हो गया है। गाड़ी और बिल दोनों रेडी हो जाते हैं और मैं भी यहाँ से फ्री हो जाता हूँ। यहाँ से फ्री होकर मैं चला जाता हूँ सैलून हेयर कट करवाने। गाइस भीड़ की वजह से मैं वहां पर कोई क्लिप नहीं ले पाया, तो फाइनल लुक ये है। ये देखो बिफोर एंड आफ्टर। फिर हम निकल जाते हैं बाहर घूमने और इसी के साथ इस व्लॉग को भी यही एंड करते हैं।